अब देखो मैंने उनके उस्ताद रफ़ी आंदो भट्टो भाई आपके इसका क्या जवाब देंगे? ये लोगों के 12,000 रुपये कम प्रिंसिपल मटेरियल लगाओ। अगर मीडिया में आपकी बात कर रहे हैं कहाँ कर रहे हैं करने की जरूरत है। एल्यूमिनियम कर रहा हूँ। Give the protective Final reporting will be matching to this color. match. Yeah. These guys. What तारीखी मक्का मस्जिद के रेस्टोरेशन में 4 अहम काम अब चल रहे हैं। एक बाहर जो मकबरे हैं, मकबरे का रूफ का काम, जितना भी काम करना था सिवाय इलेक्ट्रिकल वर्क के सारा काम मुकम्मल हो चुका है। और मदरसे का काम अब चल रहा है। छत में जो भी बहुत वीक था वो छत को निकालना ज़रूरी था, वो छत निकाल दिया गया है। और दीवारों में जो दरार थे, जो प्रॉब्लम्स थे, उसको भी दुरुस्त किया गया है। वो काम एक चल रहा है। दूसरा मेन गेट का और प्लम्बिंग का काम इंशाल्लाह इस एक हफ्ते के अंदर वो शुरू हो जाएगा। जहाँ तक मस्जिद का सवाल है, जहाँ इबादत करते हैं वो एरिया का है, अंदर जो साउथ साइड है वहाँ पर आर्चर्स और पिलर्स का काम चल रहा है। थोड़ी देर हो रही है, इसीलिए कॉन्ट्रैक्टर को बताया गया कि और तेज़ी लाना है काम। ये काम मुकम्मल होने के बाद वैसे 2 महीने के अंदर रमज़ान मुबारक भी शुरू हो जाएगा। रमज़ान के बाद में बाद ईद उल फितर दूसरे तरफ यानी कि नॉर्दर्न साइड जो काम शुरू होना है वो काम शुरू किया जाएगा। जब तक बरसात भी शुरू हो जाएंगे, मगर क्योंकि छत का काम मुकम्मल तौर पर पूरा हो चुका है, हाल ही में जो बरसात हुए थे जब भी कोई प्रॉब्लम नहीं आया था मस्जिद के अंदर, तो मैं समझता हूँ कि अगर बरसात का मौसम भी है फिर भी अंदर का काम तो जारी रख सकते हैं। थोड़ी देर हो रही है और तेज़ी लाने की ज़रूरत है। अब ये गुज़िश्ता आइंदा 2-3 दिन के अंदर मैं फिर जायज़ा लेने वाला हूँ। डायरेक्टर आर्कियोलॉजी, कॉन्ट्रैक्टर, 4 कॉन्ट्रैक्टर्स डिफरेंट जो मुख्तलिफ काम कर रहे हैं, उनको भी बुला के जायज़ा लिया जाएगा कि क्यों देर हो रहा है और तेज़ी लाने के लिए क्या करना है। बट किसी हालत में क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना, क्योंकि अगर 2-4 महीने देर भी हो गए तो ठीक है, मगर अगर क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ हुए तो फिर जो इससे पहले के जो प्रॉब्लम्स थे मक्का मस्जिद की इमारत में वो फिर दोहराए जाएंगे। वो नहीं होना चाहिए, तो उसको नज़र में रखते हुए करेंगे। और इसके बाद में इलेक्ट्रिकल वर्क ज़ाहिर है कि एक बहुत पुरानी इमारत है, इंटरनल वायरिंग तो नहीं कर सकते हैं, तो बाहर से ही वायरिंग और अकॉस्टिक्स का काम होना है। तो उसके लिए कौन से डिज़ाइंस होना है और उसको सही तरीके से, यानी कि ज़्यादा एक्सपोज नहीं हुए जैसा जो माहौल होता है उससे मिलजुल कर किस तरह का इलेक्ट्रिकल वर्क होना है, उसके लिए फिर भी एक्सपर्ट्स को एक बार बुलाएंगे, बैठेंगे, किस तरह के स्विच बोर्ड्स होना चाहिए और इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स, अकॉस्टिक्स कैसा होना चाहिए। वैसे टेंडर तो फाइनलाइज हो चुका है और डिज़ाइन भी फाइनलाइज हुए हैं, और जो बारीकी से जो एस्थेटिक्स का काम होता है वो किस तरह से होना है उस पर भी हम लोग
नज़र डालेंगे और अच्छे से अच्छा काम कराने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। तभी आरिज़ी करेंगे जो महकमा अफ़ियाती बहबूद से जो काम होता है हर समर में, हर रमज़ान के दौरान बाहर का जो कोर्ट यार्ड है उसके अंदर जो काम होना है कराएंगे उसको।